हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आपको ये बताने वाला हूँ कि कैसे आप अपने इन्फिनिक्स 030 एंड्रॉइड मोबाइल फ़ोन में आप अपने मोबाइल फ़ोन की स्पीकर की साउंड की प्रॉब्लम आप सॉल्व कैसे कर सकते हैं। आज के इस वीडियो में मैं आपको डिटेल में जानकारी देने वाला हूँ। तो चलिए यहाँ पे वीडियो को हम स्टार्ट कर लेते हैं। देखिए दोस्तों, कभी भी अगर आपके मोबाइल फ़ोन के स्पीकर में साउंड की प्रॉब्लम आती है तो इसकी सॉल्यूशन के लिए आपको सबसे पहले ना अपने मोबाइल फ़ोन को रीस्टार्ट करना है। ठीक है, मोबाइल फ़ोन को रीस्टार्ट करने के लिए मोबाइल फ़ोन के साइड वाला पावर बटन आपको उंगली से दबा के रखना है। तो आपकी स्क्रीन के सामने एक पेज ओपन होगा इस तरीके का, इसमें आपको रीस्टार्ट पे टैप करना है। इससे क्या होगा, आपका मोबाइल फोन जो है वो ऑटोमेटिक स्विच ऑफ हो जाएगा, फिर इसके थोड़ी देर बाद ऑटोमेटिक स्विच ऑन हो जाएगा। रीस्टार्ट करने से ये होता है कि हमारे मोबाइल फोन के एंड्रॉइड सिस्टम में अगर कोई कमी आ जाती है तो वो कमी जो है दूर हो जाती है। कमी क्या हो सकती है, देखिए हमारा मोबाइल फोन जो है वो हैंग करता है, स्पीकर में साउंड की प्रॉब्लम आती है, ऐसी बहुत सारी एंड्रॉइड सिस्टम की जो प्रॉब्लम्स होती हैं वो सॉल्व हो जाती है फोन को रीस्टार्ट करने से। ठीक है, अब इसके बाद यहाँ पर आपको अगला प्रोसेस ये करना है। देखिए, आपके मोबाइल फोन का अगर ब्लूटूथ अगर किसी भी दूसरे डिवाइस के साथ कनेक्टेड होगा तो इससे आपके मोबाइल फोन के स्पीकर में से साउंड की आवाज नहीं आती है। तो आपको अपने मोबाइल फोन का ब्लूटूथ बंद करके रखना है। ठीक है, और ये भी आपको चेक करना है, अगर आपके मोबाइल फोन का जो एयरप्लेन मोड होता है, अगर एयरप्लेन मोड भी चालू है तो इसे भी आपको बंद रखना है। और अगर आपका मोबाइल फोन साइलेंट मोड पे एक्टिवेट है, साइलेंट मोड या वाइब्रेट मोड इन पे एक्टिवेट है, तो इसे भी आपको हटा के रखना है। ठीक है ना, इन तीनों में से कोई भी सेटिंग अगर चालू रहेगी तो इससे आपके फोन के स्पीकर में से साउंड की आवाज नहीं आती। इन तीनों में से कोई भी सेटिंग जो है चालू नहीं रहनी चाहिए, इन्हें आपको बंद करके रखना है। इन्हें आपको तब चालू करना है जब आप इनका यूज करेंगे, अदरवाइज बाकी समय इन्हें बंद करके रखना है। ठीक है, अब दोस्तों यहाँ पर आपको अगला प्रोसेस करना ही है कि आपको अपने मोबाइल फोन के सॉफ्टवेयर को चेक करना है कि वो अपडेट है या नहीं है। दोस्तों, कई बार ऐसा होता है कि हमारे फोन के सॉफ्टवेयर का अपडेट आता है, हम उसे अपडेट नहीं करते हैं, या फिर कभी अपडेट आता है तो कभी कभार पता नहीं लगता कि अपडेट आया हुआ है। मोबाइल फोन का जो सॉफ्टवेयर होता है वो अपडेट ना होने के कारण भी हमारे मोबाइल फोन के एंड्रॉइड सिस्टम के अंदर कुछ कमियां आने लग जाती है। तो आपके मोबाइल फोन का जो सॉफ्टवेयर है वो अपडेट है या नहीं, आपको चेक कैसे करना है। देखिए, सबसे पहले आपको मोबाइल फोन का इंटरनेट चालू रखना है। ठीक है, इसके बाद आपको फोन का सेटिंग पेज ओपन करना है। सेटिंग पेज में आपको सबसे नीचे सिस्टम पे टैप करना है, इसके अंदर आपको सिस्टम अपडेट पे टैप करना है। अब आपको यहाँ पे ऑनलाइन अपडेट पे टैप करना है। अब आपको इसे कंटिन्यू करना है। तो आपको इस वाले पेज पे अगर कोई भी अपडेट का बटन दिखाई देता है तो उसे आपको टैप करके अपने फोन का सॉफ्टवेयर अपडेट कर लेना है, जिससे आपके मोबाइल फोन के स्पीकर की साउंड की प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। ठीक है, अब दोस्तों यहाँ पर आपको अगला प्रोसेस करना क्या है कि आपको अपने मोबाइल फोन का जो स्पीकर होता है उसे आपको हल्के हाथों से साफ करना है। होता क्या है कि मोबाइल फोन के स्पीकर में थोड़ी बहुत धूल मट्टी जमा हो जाती है, जिसके कारण भी मोबाइल फोन के स्पीकर में साउंड की प्रॉब्लम आती है। तो मोबाइल फोन के स्पीकर को आपको ना हल्के हाथों से साफ करना है, किसी ब्रश या कॉटन की मदद से, मतलब जैसे भी साफ करेंगे उसे हल्के हाथों से साफ करना है। ठीक है ना, ज्यादा ताकत या दबाव नहीं लगाना है, नहीं तो स्पीकर के अंदर के जो पार्टिकल्स होते हैं वो डैमेज हो सकते हैं, स्पीकर बिल्कुल ही खराब हो सकता है। इसलिए आपको उसे हल्के हाथों से साफ करना है। ठीक है, इस बात का ध्यान रखना है। अब दोस्तों यहाँ पर आपको अगला प्रोसेस ये करना है कि देखिए, फोन को है ना रीसेट कर देना है। आपको फोन को रीसेट आपको तब करना है जब मेरे बताए हुए पिछले प्रोसेस कोई भी अगर काम नहीं करते हैं तब रीसेट करना है, अदरवाइज फोन को रीसेट नहीं करना है। ठीक है, फोन को रीसेट करने के लिए सेटिंग पेज ओपन करिए, इसमें आपको सबसे नीचे सिस्टम पे टैप करना है, इसके अंदर आपको रीसेट ऑप्शन टैप करना है, इसके अंदर सबसे नीचे इरेज ऑल डेटा फैक्ट्री रीसेट पे टैप करना है। इससे आपका फोन रीसेट हो जाएगा और आपके फोन की स्पीकर की साउंड की प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। लेकिन आपको फोन को रीसेट करने से पहले दो बातों का ध्यान रखना है। पहली बात ये ध्यान रखनी है, आपके फोन में जितना भी डेटा है सारा डेटा आप किसी दूसरे मोबाइल फोन में ट्रांसफर कर लीजिए या उसका बैकअप ले लीजिए। दूसरी बात ये ध्यान रखनी है कि आपके फोन की जीमेल आईडी और उसका पासवर्ड आपको पहले से नोट करके रखना है। तो ये दो काम आपको पहले करना है, उसके बाद ही आपको अपने मोबाइल फोन को रीसेट करना है। ठीक है, तो मेरे बताए हुए सारे प्रोसेस आप यूज करेंगे तो इससे आपके फोन की स्पीकर की साउंड की प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। अगर मेरे बताए हुए सारे प्रोसेस यूज करने के बाद भी आपकी ये प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होती है तो आपको करना क्या है। देखिए दोस्तों, आपके मोबाइल फोन का जो सर्विस सेंटर होगा ना, वहां पर आपको चले जाना, अपना फोन वहां पे दिखा देना है। ऐसा मैं इसलिए कह रहा हूं, देखिए हो सकता है आपके मोबाइल फोन के हार्डवेयर के अंदर कोई दिक्कत आ गई होगी जिसकी वजह से आपकी प्रॉब्लम आ रही है, क्योंकि मैंने आपको इस वीडियो में जितने भी सॉल्यूशन आपको बताए हैं वो मोबाइल फोन के सॉफ्टवेयर के जरिए बताए हैं। अगर मोबाइल फोन के सॉफ्टवेयर की किसी कमी के कारण आपकी ये प्रॉब्लम आ रही है तो मेरे बताए हुए तरीकों से आपकी ये प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी, अदरवाइज आपको अपने मोबाइल फोन के सर्विस सेंटर जाना पड़ेगा। ठीक है।